RTX 3000 सीरीज ग्राफिक्स कार्ड्स की शॉर्टेज का पता ही है, उसके चलते RTX 2000 सीरीज का भी वही चल रहा है। ये जो पीसी बिल्ड हुआ था ये RTX 3000 सीरीज लॉन्च होने से पहले हो गया था, जब ये स्टार्ट होना शुरू हुआ था, शॉर्टेज का सीन स्टार्ट होना शुरू हुआ था। तो दिस इज अ 1080p मैक्स आउट गेमिंग पीसी। इसमें आप 1080p पे बड़े आराम से गेम खेल सकते हो। ये पीसी बिल्ड हुआ था चिमकांडी भाई के लिए, के दीवांशु, उनका यूट्यूब चैनल है चिमकांडी, जहाँ वो फनी वीडियोस बनाते हैं, और फिर उन्होंने अपना गेमिंग चैनल शुरू करा चिमकांडियन के नाम से, जहाँ पे अपना वो गेमिंग कंटेंट डालते हैं। तो 1080p गेमिंग है, वो कॉम्पिटिटिव गेमिंग नहीं करते, एंटरटेनमेंट के लिए गेमिंग वहाँ पे उसमें चैनल पे कर रहे हैं। और वहाँ पे 1080p पे आप कोई भी गेम इस पीसी पे मैक्स्ड आउट सेटिंग्स पे खेल सकते हो, आपको कोई इशू आने वाला है नहीं उसमें। बट यू टू मेक श्योर कि आपको जो ग्राफिक्स कार्ड यूज करने वाले हैं वो अभी मिल जाए और सही रेट में मिल जाए। ये पीसी टोटल कॉस्ट जब चीजें नॉर्मल थी, जब 1.5 लाख के आसपास था। डीप में नहीं जाएंगे इसमें, मैं आपको बस पार्ट बता देता हूँ, पार्ट्स क्या रहने वाले हैं। कोई भी गेमिंग पीसी व्हेन यू हैव दैट पीसी ऑन द डेस्क पे रखा हुआ पीसी अच्छे से, तो सबसे पहला जो इंप्रेशन जाता है वो कैबिनेट से जाता है। तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करूंगा केस से। तो अब थोड़ा हाई एंड रहने वाला है गेमिंग पीसी, तो ऑब्वियसली बात है वी नीड अ बेटर कूलिंग, हमें अच्छी कूलिंग चाहिए यहाँ पे। सो कैबिनेट यूज करा है डीपकूल की तरफ से मैट्रिक्स 55 मैश। एक नॉन मैश आता है जिसमें फ्रंट में ग्लास रहते हैं, साइड से इनटेक करता है वो, और एक आता है मैश जो पूरा फ्रंट में मैश रहता है। पार्ट्स का जितने भी पार्ट्स हैं सबके बी रोल के लिए चलो आपकी गेम सुख की याद जो है ताजा करी जाए, गेम सुख की मेमोरीज। सो कैबिनेट हो गया, डीपकूल मैट्रिक्स 55 मैश विथ 4 फैंस। इट कम्स विथ 4 फैंस। 3 आपको फ्रंट में मिलते हैं ARGB फैंस, एक बैक में मिलता है ARGB फैंस, और सारे के सारे फैंस आप कंट्रोल कर सकते हो डीपकूल के कैबिनेट के LED बटन से। प्लस ये एड्रेसेबल RGB है, तो आप इनको मदरबोर्ड से भी सिंक कर सकते हो, जैसे कि X570 में कार्बन प्रो वाईफाई V50 गेमिंग प्लस, जितने भी अच्छे मदरबोर्ड्स हैं उनमें सब में आपको ARGB हेडर्स मिलते हैं। अब सबसे पहले डन हो गया अपना कैबिनेट, जो कि आउटर लुक दे रहा है आपको। उसके बाद अब बात कर लेते हैं मेन चीज की जो आपकी प्रोडक्टिविटी ड्राइव करेगा। इट इज अ प्रोडक्टिविटी बेस्ड गेमिंग पीसी, जहाँ पे आप एडिटिंग आराम से कर सको, बढ़िया रेंडरिंग करें, आपको कम से कम टाइम लगे एडिटिंग करने में और रेंडरिंग करने में, आपकी प्रोडक्टिविटी अच्छी रहे, स्मूथ रहे। तो यहाँ पे लिया था AMD Ryzen 9 3900X। यस, इट्स अ 12 कोर 24 थ्रेड्स, इट्स अ मॉन्स्टर। अभी 5000 सीरीज भी आ गया है, अगर आप इसको अभी बिल्ड कर रहे हो तो यू कैन गो विद दी 5900X, आप वो भी ले सकते हो। उसमें आपको स्टॉक कूलर नहीं मिलता है, आपको वहाँ पे AIO लेना पड़ेगा। यहाँ पे हमने कॉस्ट कटिंग करने के लिए जो स्टॉक कूलर आता है काफी अच्छा होता है, बीफी कूलर है, काफी अच्छा कूलर है। रात प्रिज्म जो है विद RGB LEDs, और उनको आप उनकी RGB को भी आप मदरबोर्ड से, उस स्टॉक कूलर की RGB को भी आप मदरबोर्ड से कंट्रोल कर सकते हो। तो सारा सिंक एक अच्छे से होता है यहाँ पे। मैं डिटेल में जाऊंगा प्रोसेसर के, एवरीबॉडी नोज इट्स अ मॉन्स्टर, ठीक है। सेकंड, आप इसको जिसके साथ में पेयर कर रहे हैं वो है MSI मैग X570 टोमोक वाईफाई, जो बिल्कुल फ्लैगशिप है। X570 प्रो कार्बन वाईफाई उससे एक नीचे लेवल का है, ये थोड़ा सस्ता पड़ता है, और सारे फीचर्स आपको मोस्टली वैसे ही मिलते हैं। सो यू गेट योर एक्टिव चिपसेट कूलिंग, जितना भी चिपसेट हो एक्टिवली कूल हो रहा है। यू गेट अ फैन, स्मॉल फैन देयर। उसके बाद 4 स्लॉट्स हैं, अप टू यू कैन पुट 128 GB, 128 GB लगाओ, कितने लगाओ, जब तो से ना लगाओ। एंड इट सपोर्ट्स द लेटेस्ट Ryzen 5000 सीरीज प्रोसेसर। आप इसमें 5600X लगा सकते हो, आप 100X लगा सकते हो। अगर अभी में भी कुछ आउट ऑफ द बॉक्स में आप अपडेट करके आ रहा होगा बायोस, लेकिन अगर पुराना स्टॉक है तो आपको बायोस अपडेट करने पड़ेंगे। तो एक चीज मैं बोलूँगा यहाँ पे, ये PCI Gen 4 रेडी है, so you can put a RTX 3000 series graphics card, good to go. You can put a Gen 4 NVMe SSD, good to go. जहाँ पे OS हम डालेंगे ताकि सब कुछ बिल्कुल स्मूथ रहे, कोई इशू ना आए। तो ये सिलेक्टेड है 500 GB Crucial P1 SSD NVMe M.2। अब ये Gen 3 है, लेकिन बोर्ड सपोर्ट कर रहा है Gen 4, तो यहाँ पे भी फ्यूचर में आप जब भी चाहो एक Gen 4 ले सकते हो। G-Skill की तरफ से Trizent Z Neo, yes, it's a RGB मेमोरी मॉड्यूल, और 32 GB का हमने यहाँ पे लिया है 16x2 3600 MHz की फ्रीक्वेंसी। आपको कोई जरूरत नहीं है इसको उपयोग करने की, बस एक्सट्रीम मेमोरी प्रोफाइल जाके ऑन कर दो बायोस में, अपने 3600 बढ़िया कूल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। हीट सिंक है, RGB है, तो इट्स गुड। अब आता है मेन, उस टाइम पे जो इजीली अवेलेबल था, अभी में भी आपको काफी सही रेट में मिल जाए, ताकि आपको सिर्फ 1080p पे ही आपका फोकस है, आपका 4K और कोई फोकस नहीं है। तो देन वी हैव Zotac गेमिंग
RTX 2070 सुपर मिनी। मिनी है यहाँ पे, उसमें मिनी ही अवेलेबल था। आप डुअल फैन में, आप ट्रिपल फैन अगर मिल रहा हो सुपर हो सकते हो। 1080p गेमिंग के लिए दिस इज ऑसम। इट्स एन 8GB GDDR6 ग्राफिक्स कार्ड, जिसमें आप 1080p का कोई भी टाइटल अच्छे से, ट्रिपल टाइटल आराम से खेल सकते हो। 1080p का गेमिंग का जब आपने जितना भी इंजॉयमेंट करना है, मैक्स आउट ग्राफिक्स करके आप बड़े आराम से कर सकते हो। इस टाइप का गेमिंग कंटेंट जहाँ पे आपको आपके लिए ज़्यादा FPS मैटर नहीं कर रहे, या जहाँ पे आपको बस 1080p पे एक अच्छा FPS चाहिए विद मैक्सिमम सेटिंग, सब कुछ अल्ट्रा पे आपने कर रखा हो और आप उसको रिकॉर्ड करो और आप एक गेमिंग कंटेंट क्रिएट करो, उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। अगर अभी शॉर्टेज में भी थोड़ा सा प्राइस बढ़ा होगा, बट फिर भी आपको ये RTX 3070 3080 काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। You can check for a second hand also, even though मैं रिकमेंड नहीं करता सेकंड हैंड पार्ट्स, बट आप चेकआउट कर सकते हो सेकंड हैंड पार्ट्स के लिए। अब इन सबको जूस अप करने के लिए पावर सप्लाई लिए गीगाबाइट B700H। यस, अब बहुत से बंदे गीगाबाइट में ये बोलते हैं कि यार इतना अच्छा नहीं है, बट मेरे साथ अभी तक ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं। जितने भी गीगाबाइट से बिल्ड कर रहे हैं, दे आर रनिंग स्मूथ, नो इश्यूज इन दैट, नो कोई कुछ भी प्रॉब्लम उनमें नहीं आई है। तो कॉस्ट उस टाइम पे सही थी। व्हेन वी वर बिल्डिंग दिस पीसी, तो कॉस्ट सही थी उस टाइम पे। इसकी कॉस्ट काफी कॉम्पिटिटिव एग्रेसिव थी और ये बहुत बढ़िया वहाँ पे अबाउट है। तो इट्स 700 वॉट पावर सप्लाई, 80+ ROM सर्टिफाइड विद 5 years वारंटी एंड सेमी मॉड्यूलर। फुल्ली मॉड्यूलर नहीं है, सेमी मॉड्यूलर है। ठीक है, अभी ऑलमोस्ट सब कुछ हो गया है एंड लास्टिंग एक 2 TB की ड्राइव और रख ली है टू स्टोर ऑल दोज वीडियो जो आप क्रिएट कर रहे हो, गेमिंग कंटेंट जो आप क्रिएट कर रहे हो। सो यहाँ पे मैं देवांशु भाई की अगर बात करूँ तो उनके गेमिंग चैनल पे जो गेम्स हैं वो भी जैसे कि कोई हॉरर गेम हो गया या कोई फनी गेम हो गया, GTA हो गया, ठीक है। सो दीज काइंड ऑफ गेम्स आर देयर। इस टाइप के गेमिंग कंटेंट के लिए इट्स अ परफेक्ट पीसी एंड प्रोडक्टिविटी बीस्ट इफ यू वांट टू डू एडिटिंग एंड ऑल दैट स्टफ। If you want to do rendering, video rendering, सब कुछ आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अब फटाफट से चलो इसको बिल्ड करते हैं पीसी को। दिस विल बी अ टाइम लैप्स वीडियो। शुरू करते हैं। आपको वीडियो दिखाना जो बिल्ड है, बिल्ड तो पहले हो गया था। आपकी गेम्स की मेमोरीज यहाँ पे ताज़ा कर रहा हूँ। और हाँ, एक सिंपल सी चीज़ हो, पीसी बिल्ड की गेम्स की बहुत सारी मेरे पास रॉ वीडियोज हैं। टाइम because YouTube is a part time for me, not a full time. I am doing full time into IT. तो जैसे आपको टाइम मिलता है आई एडिट माई वीडियोस, तो उसमें आपको गेम्स की मेमोरीज मैं आपको ताज़ा रखूँगा। कुछ ऐसे बिल्ड्स जहाँ पे वो वहाँ के शॉर्ट्स वहाँ के बिल्ड करते हुए के रिकॉर्डिंग वो सब है मेरे पास। तो आपकी गेम्स की मेमोरीज आई ट्राई टू कीप फ्रेश तक मेरे पास पड़ा हुआ है वो सारा कॉन्टेंट। सो लेट्स बिल्ड।